पंजाबी नेशनल खबरां च आप सब नूं जी आया। मैं हां सवलीन कौर जसर ते हुण पेश ने अज दीआं मुख खबरां। गिरफ्तारी दे डर तों साबका डीजीपी सुमेत सैनी होया फरार। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने केजरीवाल नूं पंजाब तों दूर रहण लई आख्या। WHO खिलाफ अमरीका ने लिया सख्त फैसला, $6 करोड़ देण तों कीता साफ इनकार। भारत विच कोरोना दा कहर, 24 घंटिआं च 84,000 मरीज मिले कोरोना पॉजिटिव। ते हुण खबरां दी तफसील। पंजाब दे साबका IAS अधिकारी दे बेटे अते सिटको दे जूनियर इंजीनियर बलवंत सिंह मुल्तानी नूं 29 साल पहला अगवा करन मगरों भेत भरी हालत विच लापता करन दे गंभीर दोषां दा सामना कर रहे सूबे दे साबका DGP सुमेध सैनी गिरफ्तारी डरों अपनी सुरक्षा छतरी छड्ड के फरार हो गए ने। उधर सैनी दी पत्नी ने पंजाब दे DGP नूं अर्जी दे के उहनां दे परिवार तों Z+ सुरक्षा वापस लैण दी गल करदिआं अपने परिवार दी जान नूं खतरा दस्सिआ है। इसे दौरान मोहाली पुलिस चंडीगढ़, पंजाब, हिमाचल प्रदेश अते दिल्ली विच सैनी दी भाल विच छापेमारी कर रही है। सूत्र दसदे ने कि सैनी दिल्ली विच जा के छुप गया है। पंजाब पुलिस ने साबका DGP समेत सैनी दी सुरक्षा वापस लैण तों साफ इनकार करदिआं आख्या कि हाईकोर्ट वल्लों उन्हां दी अगाऊं जमानत अर्जी दी सुनवाई कीते जाण तों एक दिन पहलां साबका DGP अपनी सुरक्षा छड्ड के फरार हो गए सन। पंजाब पुलिस दी सिट दे एक बुलारे ने सैनी दी पत्नी दे सुरक्षा वापस लैण दे दोष नूं सिरे तों नकार दिता है। बुलारे ने आख्या कि DGP दिनकर गुप्ता नूं चिट्ठी विच सैनी दी पत्नी द्वारा जो दावा कीता गया सी उस दे उल्ट सुरक्षा वाहनां अते होर साधनां विच कोई भी तब्दीली नहीं कीती गई अते सुरक्षा बक्से अते जैमर वाहन समेत साबका पुलिस मुखी नूं Z+ सुरक्षा मुहैया करवाई गई जो कि राज सरकार दी सुरक्षा है। ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਸੈਣੀ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਅਤੇ ਖੁਦ ਹੀ ਆਪਣੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨੂੰ ਖਤਰੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੈਮਰ ਵਾਹਨ ਅਤੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਾਹਨ ਅਜੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਵੇਖੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਕਿ ਰਾਜ ਸਰਕਾਰ ਸੈਣੀ ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਲਈ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਜੀਦਾ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਆਪ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੂਬੇ ਦੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਆਕਸੀਮੀਟਰ ਵੰਡਣ ਦੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਸੀ ਜਿਸ ਤੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਦਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਕਸੀਮੀਟਰਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆਪ ਵਰਕਰਾਂ ਨੂੰ ਤਾੜਨ ਦੀ ਸਖਤ ਲੋੜ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਕੋਵਿਡ ਟੈਸਟ ਅਤੇ ਇਲਾਜ ਨਾ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਭੜਕਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦੇ ਨਾਜ਼ੂ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਆਪ ਵਰਕਰ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਝੂਠੀ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਪੋਸਟ ਪਾਉਣ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਹੇਠ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਕੋਵਿਡ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਅੰਗ ਕੱਢਣ ਦੀ ਅਫਵਾਹ ਫੈਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੀ ਰਹਿਣ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਤੇ ਧਿਆਨ ਕੇਂਦਰਿਤ ਕਰਨ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਨੇ ਵੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਤਾੜਦਿਆਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿੱਲੀ ਸੰਭਾਲ ਲਓ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਵਰਕਰਾਂ ਦੀ ਸਿਆਸੀ ਆਕਸੀਜਨ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾ ਲੈਣ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਆਕਸੀਜਨ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਲਈ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਸਟਾਫ ਦੀ ਨਿਯਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪ ਵਰਕਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਜਿਹਾ ਕਰਨਾ ਅਪਰਾਧਿਕ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ। ਉਧਰ ਆਪ ਦੇ ਸੂਬਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਤੇ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਆਪ ਦੇ ਕੌਮੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਬਾਰੇ ਦਿੱਤੇ ਬਿਆਨ ਨੂੰ ਬੇਲੋੜਾ, ਬੇਤੁੱਕਾ ਅਤੇ ਬੌਖਲਾਹਟ ਭਰਿਆ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਮਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਟਵੀਟ 'ਚ ਆਖਿਆ ਕਿ ਸਾਰਾ ਆਲਮ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਮਹਿਮਾਨ ਸਰਕਾਰੀ ਸਹੂਲਤਾਂ ਮਾਣਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਨੇਤਾ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਚੀਮਾ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਭੜਾਸ ਕਰਦਿਆਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਪ ਦੀ ਜਗੀਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਵੱਲੋਂ ਨਾ ਕੇਵਲ ਪੰਜਾਬ ਬਲਕਿ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਆਕਸੀਮੀਟਰ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਸ਼ ਵਿਰੋਧੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਲੋਕਾਂ ਅਤੇ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਵਾਲੀ ਮੁਹਿੰਮ ਹੈ। ਇਸ ਤੇ ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਸੇਕ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਅਸਫਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਬੌਖਲਾਹਟ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਭਾਸ਼ਾ ਬਿੱਲ ਵਿੱਚੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਰੱਖਣ ਦਾ ਸਖਤ ਨੋਟਿਸ ਲੈਂਦਿਆਂ ਸਹਿਕਾਰਤਾ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੀ ਪਿੱਠ ਵਿੱਚ ਛੁਰਾ ਮਾਰਨ ਤੇ ਤੁਲੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਕਦਮ ਰਾਹੀਂ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਪਾਰਟੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰਤੀ ਹੇਜ ਦਾ ਝੂਠਾ ਨਕਾਬ ਉਤਰ ਗਿਆ ਹੈ। ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਸਿਰਮੌਰ ਪਾਰਟੀ ਹੋਣ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹ ਕਾਲਾ ਬਿੱਲ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਕਲੰਕ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਦੇ ਵੀ ਧੋ ਨਹੀਂ ਸਕਣਗੇ। ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੇ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕੈਬਨਿਟ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਣੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ ਕਿ ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ।
उधर श्रोमणी कमेटी के प्रधान गोबिंद सिंह लोंगोवाल ने केंद्र सरकार नूं अपील की है कि वह इस संबंध में एक बार फिर तो विचार कर लवे। उन्होंने आख्या कि घट गिनती सिखा नाल एक बार फिर धक्का किया जा रहा है। पंजाब तो चुने गए संसद मैंबरों नूं अपील करदिआं श्रोमणी कमेटी के प्रधान ने आख्या कि वह संसद में इस बिल विरुद्ध आवाज उठाउण अते पंजाबी नूं इस विच शामिल करवाउण दे यतन करन। इस दौरान भाजपा के सीनियर आगू रजिंदर मोहन सिंह शीना ने सख्त प्रतिक्रम प्रगट करदिआं कहा कि इलाके विच पंजाबी भाषा व्यापक तौर पर बोली अते पढ़ाई जाती है, इस नूं नज़रअंदाज करना किसी भी तरह जायज़ नहीं है। उन्होंने प्रधानमंत्री अते गृहमंत्री नूं अपील की है कि पंजाबी भाषा नूं इलाके विच ढुकवां स्थान दिता जाए। श्रोमणी अकाली दल के सीनियर मीत प्रधान अते साबका संसद मैंबर प्रेम सिंह चंदू माजरा ने भी इस नूं मंदभागा करार दिता है। चंदू माजरा ने आख्या कि जम्मू कश्मीर विच पहला उर्दू डोगरी आदि भाषावां नूं राजभाषा का दर्जा दिता गया सी, उथे ही पंजाबी भी राजभाषा की सूची विच शामिल सी। हुण अचानक पंजाबी नूं इस सूची विचों कढ़ना अति दुखदाई फैसला है। दूजे पासे केंद्रीय पंजाबी लेखक सभा ने भी पंजाब सरकार अते केंद्र सरकार विच भाईवाल अकाली दल तों मंग कीती है कि पंजाबी अते पंजाब दे घाण नूं रुकवाया जावे। यूथ विंग श्रोमणी अकाली दल अमृतसर मान दा एक वफद साबका मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल दे जद्दी पिंड बादल विखे उन्हां दी रिहायश ते लापता होए गुरु ग्रंथ साहिब जी दे 328 सरूपां अते पंजाब दे कई मसलियां संबंधी एक खुली चिट्ठी बादल नूं देण लई पहुंचिया, जो कि बादल दे ओएसडी अवतार सिंह वणवाला ने प्राप्त की। वरिंदर सिंह सेखों सीनियर मीत प्रधान ने आख्या कि यह गल समझ तो बाहर है, जिथे श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की छपाई हुंदी है उसके सारे प्रबंध श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की देखरेख हेठ ने। इस मौके उन्होंने आख्या कि समुची सिख कौम का जो सवाल है जो वह बादल साहब नूं पुछण आए हैं कि लापता 328 सरूप कित्थे ने। उन्होंने यह भी आख्या कि 1878 तो हुण तक जो पंजाब की बर्बादी हुई है, चाहे वह पंजाब के पाणियां की है, चाहे पंजाब के नौजवानों के कतलोगारत की है, चाहे पंजाब अंदर इन्हों के रिश्तेदार बिक्रम सिंह मजीठिया की सरप्रस्ती हेठ वग रहे नशियां के छेवें दरिया की है, चाहे रेत माफिया ट्रांसपोर्ट माफिया ते केबल माफिया वर्गे जिन्हें भी माफिया चले आ रहे हैं उन्हां सारियां दियां लीहां इस घर तो तुरियां ने अते सब दियां पैड़ां इस घर विच आके खत्म हुंदियां ने। उन्हां इल्जाम लगाउंदियां यह भी आख्या कि सुखबीर बादल जां केंद्र च बैठे बीबा हरसिमरत कौर बादल हुरी एक पासे तां केंद्र च किसानां विरोधी आर्डीनेंसां ते अपने हस्ताक्षर करदे ने अते इधर पंजाब विच किसान हितैषी होण दे ड्रामे भी करदे ने, फिर विधानसभा च इन्हां दा एक भी विधायक क्यों नहीं पहुंचिया। उन्हें आम आदमी पार्टी से भी तंज कसदिया आख्या कि आम आदमी पार्टी नाटक करती फिरती है, बहस हो रही तो ड्रामेबाजी का सिरा ही ला देंगे ने। ये लोग वॉकआउट का ड्रामा मीडिया अगे सुरखियों च आने करते हैं। उन्हें आख्या कि पंजाब के मौजूदा हालात बेहद तरसयोग बने हुए हैं। दसनयोग है कि पिंड बादल पुजे यूथ अकाली दल अमृतसर के वफद नूं पिंड बादल विखे वड्डी गिनती च मौजूद पुलिस अमले वालों बादल की रिहायश तो पहला ही रोक लिया गया। उगे कारोबारी ते सरबत दा भला चैरिटेबल ट्रस्ट दे मुखी डॉक्टर एस पी सिंह ओबराय लद्दाख दी गलवान घाटी विखे चीनी फौज नाल लड़दिया शहीद होए फौजियां दे परिवारां दी सहायता लई अगे आए ने। उन्हां ने शहीद होण वाले 20 भारतीय फौजियां दे परिवारां नूं 10,000 रुपए प्रति महीना पेंशन देण दा ऐलान कीता है। इस कड़ी तहत 11 परिवारां नूं 10,000 रुपए महीनावार पेंशन तहत चैक दिते जा चुके ने। अगले महीने तो यह पेंशन सीधी परिवारां दे बैंक खात्यां विच आया करेगी। इस दे नाल ही बाकी रहिंदे 9 परिवारां नूं भी जल्दी ही यह पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। पंजाब दे मुख्यमंत्री ने कोरोना वायरस नाल एकांतवास दे भय नूं खत्म करन लई एक वड्डा फैसला लैंदियां कोविड मरीजां दे घरां दे बाहर पोस्टर लगाउण ते अपनी ही सरकार दे फैसले नूं रद्द कर दिता है। मुख्यमंत्री का आखना है कि इस दे नाल ही जिन्हां घरां ते क्वारंटाइन पोस्टर लगे हुए ने उस नूं भी उतारिया जाएगा। उन्हां कहा कि अजिहा करन पिछे दा कारण सिर्फ इन्ना है कि लोकां दे मन अंदरों एकांतवास दा डर खत्म कीता जावे। मुख्यमंत्री ने एक बार फिर लोकां नूं जल्दी जांच लई बाहर आउण दी अपील भी कीती है। जिक्रयोग है कि पंजाब सरकार ने हाल च ही सेहत अते परिवार भलाई मंत्रालय दे प्रोटोकॉल ते ICMR दीआं सिफारशां अनुसार हल्के जे लक्षणां वाले कोविड मरीजां लई होम इकलता दी आग्या दित्ती सी। जिवें ही राज विच केसां दी गिणती लगातार वध रही है स्थानक सेहत अथॉरिटीआं द्वारा निरंतर निगरानी करदिआं इन्हां मरीजां दे घरां विच रहिण दी वकालत कीती गई अते इह सहूलत भी दित्ती गई। चीन दी पीपल्स लिबरेशन आर्मी वल्लों भारतीय इलाके च घुसपैठ दी नवीं कोशिश मगरों दोवां मुल्कां दीआं फौजां विचकार चल रही गल्लबात लगातार चौथे दिन भी बेसिट्टा रही। करीब 4 घंटे तक चली बैठक दौरान चीन पूर्वी लद्दाख इलाके चों पिछे ना हटन दी जिद ते अड़िया रहा। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत ने आख्या कि भारतीय सेना चीनी गतिविधियां नाल निजिठण दे समर्थ है, भारतीय हथियारबंद दस्ते इन्हां चुनौतियां नाल निजिठण लई पूरी तरह तैयार ने।
उधर दोवां देशां विचाले विगड़े रिश्तियां दे मद्देनजर चीन दे रक्षा मंत्री ने भारत दे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह नाल मुलाकात करन दी इच्छा भी जाहिर कीती है। दस दईए कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इस समय मॉस्को च चल रही शंघाई सहकारता संगठन की बैठक में हिस्सा ले रहे हैं। फेंग भी उत्थे ही मौजूद ने। दूजे पासे विदेश मंत्रालय के बुलारे अनुराग श्रीवास्तव का बयान भी सामने आया है। उन्होंने आख्या कि भारत अगे भी गलबात जारी रखेगा और सारे मसलों का हल वार्ता राही करने भारत वचनबद्ध है। उन्होंने मीडिया को ऑनलाइन संबोधन करद आख्या कि असी चीन को पुरजोर अपील करते हाँ कि वह पूरी तरह पिछे हट के सरहद से तेजी नाल अमन की बहाली लई गंभीरता नाल भारत का साथ देवे। उन्होंने आख्या कि पूर्वी लद्दाख च बने हालात को जिम्मेवारी नाल संभालिया जाना चाहिए। पिछले लंबे समय तो मुल्क च प्रीख्यावां नू लैके जद्दोजहद चल रही है। जिथे एक पासे कोरोना दे फैलाव दे डरों सरकारां प्रीख्यावां दा विरोध कर रही ने, उत्थे ही विद्यार्थियों दे मापे भी डरे हुए नज़र आ रहे हैं। पर विद्यार्थियों दे भविख नू मद्देनज़र रखते हुए पिछले महीने कोर्ट ने यूनीवर्सिटी दीआं आखिरी साल दीआं प्रीख्यावां करवाउण दा निर्देश दिता सी अते नीट अते जेईई प्रीख्यावां करवाउण दी इजाजत भी दिती सी। कोर्ट के इन हुक्मों खिलाफ पंजाब पश्चिमी बंगाल महाराष्ट्र झारखंड राजस्थान और छत्तीसगढ़ छे सूबा सरकार ने मुड़ तो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खड़काया ते प्रीख्यावां टालन की अपील भी की। इन राजा ने आख्या कि कोविड 19 के खतरे भरे माहौल में यह प्रीख्यावां नहीं करवाइया जानिया चाहिए। पंजाब वालों सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू ने पटीशन दायर की। इन मंत्रियों वालों दायर की नज़रसानी पटीशन नू अज सुप्रीम कोर्ट ने खारज कर दिता है अते प्रीख्यावां कराउण दे अपने फैसले नू बरकरार रख्या है। अमरीकी राष्ट्रपति डोनल्ड ट्रंप करोना महामारी नाल निजिठण दे तरीके नू लैके WHO तो काफ़ी नाराज़ ने। इस करके अमरीका ने विश्व सेहत संगठन नू बकाया राशि का भुगतान ना करन दा फैसला किया है। ट्रंप प्रशासन ने आख्या कि $6 करोड़ तो ज़्यादा बकाया राशि नहीं दिती जाएगी। उन्होंने इल्जाम लाया कि चीन के दबाव के चलदे WHO ने प्रभावी भूमिका नहीं निभाई। जेकर समा रहिंदे WHO ने दुनिया नाल करोना संबंधी जानकारी नू सांझा कीता हुंदा तां महामारी खिलाफ ठीक ढंग नाल कदम चुके जा सकते सन। इसलिए उन्होंने WHO नू 2020 देण वाली राशि चो करीब $6.2 करोड़ की राशि रोकण का फैसला किया है। WHO तो खुद के वख होण दी प्रक्रिया के बावजूद अधिकारियों का आखना है कि अमरीका उन्हां दीआं चोणवीआं बैठकां च शामिल हुंदा रहेगा। जुलाई च ट्रंप ने ऐलान किया सी कि अमरीका जुलाई 2021 तक WHO तो वख हो जाएगा। भारत विच करोना महामारी का फैलाव रुकण का नाम ही नहीं लै रहा। देश विच करोना पीड़ितों की गिनती वध के 39,36,748 हो गई है। करोना के 80,000 तो वध नवे मरीज लगातार दूजे दिन पाए गए ने। 24 घंटिया 83,341 सकारात्मक केस दर्ज किए गए ने। सेहत विभाग की ताज़ा जानकारी अनुसार देश में करोना के 8,31,124 सरगर्म मामले ने। जेकर गल करिए सूबे पंजाब की तो पंजाब 1527 नवे मरीज रिपोर्ट हुए ने। करोना कारण पंजाब हुण तक 58,515 लोग पॉजिटिव पाए गए हैं, जिन्हां 41,274 मरीज ठीक हो चुके हैं, बाकी 15,554 मरीज इलाज के अधीन ने। सब तो वध मामले जलंधर तो रिपोर्ट हुए ने। इस दे नाल ही खबरां दा बुलेटिन खत्म हुंदा है। मैनू सवलीन कौर जसर नू दिओ आ गया। धन्यवाद।